भारत की तरफ से दागी गई एक मिसाइल पाकिस्तान के मियां चुन्नू शहर में जा गिरी। मिसाइल का वक्त रहते ना पता लगाने के आरोप में पाकिस्तानी एयरफोर्स के डिप्टी चीफ और 2 मार्शल को बर्खास्त कर दिया। The Ministry of Defence has now admitted officially of an Indian projectile missile entering Pakistan territory. और ये सब ऐसे वक्त हो रहा है जब पाकिस्तान का सियासी पारा भी बेहद गर्म है और इमरान सरकार के खिलाफ संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होने वाली है। We turn to Pakistan now, where political temperatures are rising, courtesy a no confidence motion. नमस्कार साथियों, मैं हूं बलराज सिंह। चलिए जानते हैं पूरे मामले को शुरुआत से। 9 मार्च को बेहद तेज रफ्तार से एक मिसाइल भारत से पाकिस्तान की तरफ दागी गई। पाकिस्तान में इस मिसाइल ने 124 किलोमीटर की दूरी मात्र 3 मिनट में तय की। मिसाइल हरियाणा के सिरसा से लॉन्च की गई थी। इसके बाद यह सूरतगढ़ के रास्ते से पाकिस्तान में शाम करीब 6:43 पर दाखिल हुई। इसके बाद ये मिसाइल 7 बजने से पहले ही मियां चुन्नू शहर के पास गिर गई, लेकिन इसमें किसी प्रकार का बारूद न होने के कारण कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। A high-speed flying object was picked up inside Indian territory by Air Defence Operations Center of Pakistan Air Force. इसे लेकर पाकिस्तान सरकार ने भारत सरकार से स्पष्टीकरण देने के लिए कहा था। इसके बाद भारत सरकार ने जवाब देते हुए कहा कि मिसाइल गलती से फायरिंग हो गई थी जो पाकिस्तान में गिरी और ये खेदजनक घटना नियमित रखरखाव के दौरान एक तकनीकी खराबी के कारण हुई थी। वहीं भारत के रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि सरकार ने इस घटना को गंभीरता से लिया है और इसमें एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश दिया है। पाकिस्तान भारत के इस स्पष्टीकरण से संतुष्ट नहीं है। पाकिस्तान ने इस घटना से संबंधित तथ्यों का सही तरीके से पता लगाने के लिए संयुक्त जांच की मांग की है। India must explain the measures and procedures in place to prevent the accidental missile launches and the particular circumstance of the incident. Now, Pakistan's statement has said India needs to clearly explain the type and specifications of the missile that fell in Pakistani territory, and not just that, also asking India to explain the flight path or the trajectory of the accidentally launched missile and how it ultimately turned and entered into Pakistan. पाकिस्तानी विदेश कार्यालय ने कहा है कि ये घटना परमाणु वातावरण में दुर्घटनावश या अनधिकृत मिसाइल प्रक्षेपण के खिलाफ सुरक्षा प्रोटोकॉल और तकनीकी सुरक्षा उपायों के संबंध में कई बुनियादी सवाल उठाती है। भारत के रक्षा मंत्रालय के बयान में मिसाइल का नाम नहीं बताया गया, लेकिन पाकिस्तानी सेना द्वारा दिए गए विवरण से संकेत मिलता है कि ये ब्रह्मोस मिसाइल हो सकती है। आपको बता दें कि ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे पाकिस्तानी अधिकारी ये जान सकें कि मिसाइल निहत्थे थी। अगर उनकी वायु रक्षा प्रणालियों ने ब्रह्मोस को पकड़ लिया होता तो वे आसानी से इसे शत्रुतापूर्ण हमले के रूप में देख सकते थे और जवाबी कार्रवाई कर सकते थे। साथ ही 2 पड़ोसियों के बीच मिसाइल लॉन्च की स्थिति में रिएक्शन टाइम केवल कुछ ही मिनटों का होता है। यहाँ चौंकाने वाली बात यह है कि दुर्घटना ब्रह्मोस के साथ हुई है, जो कई वर्षों से सेवा में है और मिसाइल लॉन्च सिस्टम कई मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल लॉक के साथ आता है। इसलिए या तो ट्रेनिंग एक्सरसाइज के दौरान ऑपरेटरों द्वारा गलती से इन लॉक को बाईपास कर दिया गया था या कोई गंभीर तकनीकी खराबी थी। दोनों बेहद चिंताजनक हैं। यदि यहाँ कोई ह्यूमन एरर हुई है तो ऑपरेशनल कमांड और कंट्रोल प्रोसीजर्स की समीक्षा की जानी चाहिए। दूसरी ओर इस प्रकार की एक तकनीकी गड़बड़ी वेपन सिस्टम पर भी संदेह पैदा करेगी, खासकर ऐसे समय में जब भारत फिलीपींस जैसे देशों को ब्रह्मोस का निर्यात करना चाहता है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी और अपग्रेडेड डिफेंस सिस्टम के बीच आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर पाकिस्तान इस मिसाइल को मार क्यों नहीं पाया। इस सवाल का जवाब आगे जानेंगे, लेकिन उससे पहले ये जान लेते हैं कि मिसाइल टेस्टिंग को लेकर नियम कायदे क्या हैं। साल 2005 में भारत और पाकिस्तान के बीच एक करार हुआ जिसका नाम था फ्लाइट टेस्टिंग ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल एग्रीमेंट। इस करार के मुताबिक दोनों देश किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल की टेस्टिंग से पहले एक दूसरे को सूचना देंगे। किसी भी ज़मीन या समुद्र और ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल की भी सूचना देनी होती है। इस करार में एक बात यह भी है
कि मिसाइल जिस जगह से छोड़ी जानी है वह दोनों देशों की सीमा से 40 किलोमीटर दूर हो। मिसाइल जिस जगह पर गिराई जानी है वो जगह भी LOC या अंतर्राष्ट्रीय सीमा से कम 75 किलोमीटर दूर होनी चाहिए। टेस्टिंग से पहले दोनों देशों के पायलटों और नाविकों को सावधान करने के लिए एयर मिशन जिसको NOTAM या नेविगेशनल वार्निंग जिसको NAVAREA बोलते हैं का नोटिस जारी करना होता है। साथ ही करार में इस बात का भी जिक्र है कि दोनों देशों को मिसाइल टेस्टिंग के लिए कम से कम 5 दिनों का समय तय करना होता है। संबंधित देश को इसके बारे में कम से कम 3 दिन पहले बताना होता है। हाई कमीशन और फॉरेन ऑफिस के जरिए ये सूचना दी जाती है। अब उस सवाल का जवाब कि पाकिस्तान उस मिसाइल को मार क्यों नहीं पाया, इस पर पाकिस्तानी सेना का कहना है कि उसके एयर डिफेंस ने ये नोटिस कर लिया था कि सिरसा जो हरियाणा में है से कोई हाई स्पीड ऑब्जेक्ट पहले भारत में उड़ा और फिर रास्ता बदलकर पाकिस्तानी क्षेत्र में घुस गया। पड़ोसी मुल्क की सेना ने स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर का पालन करते हुए लगातार इस ऑब्जेक्ट पर नज़र जमाए रखी। चूक बस इतनी सी हुई कि पाकिस्तानी ये समझ नहीं पाया कि यह ऑब्जेक्ट मिसाइल है। दरअसल किसी संदिग्ध चीज़ पर ऐसे शक उस समय जोर पकड़ता है जब दो देशों के बीच युद्ध का माहौल हो, लेकिन भारत और पाकिस्तान के बीच फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है। ऐसे में सेना का ध्यान भी इस बात पर कम ही जाएगा कि उसके सीमा क्षेत्र में नज़र आ रहा ऑब्जेक्ट मिसाइल हो सकती है। इसके इधर एक पहलू ये भी है कि मिसाइल की स्पीड वाकई काफ़ी तेज़ थी, जिसके चलते अचानक से इसका जवाब दे पाना मुश्किल था। दुश्मनी के अपने इतिहास के बावजूद भारत और पाकिस्तान के पास इस तरह की दुर्घटनाओं से निपटने के लिए कोई प्रोटोकॉल या मैकेनिज्म नहीं है। ये कुछ ऐसा है जिस पर अब नई दिल्ली और इस्लामाबाद को गौर करना चाहिए। यह उचित समय है कि भारत और पाकिस्तान ऐसा प्रोटोकॉल तैयार करे जो किसी भी प्रकार की दुर्घटना या झूठे अलार्म के प्रति शत्रुतापूर्ण प्रतिक्रिया को रोक सकें। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।